मैं करने के लिए तैयार हूँ। रियलिटी चेक करोगे? रियलिटी चेक करूंगा ना, मैं देखता हूँ शो। लेकिन कृष्णा भाई, हाँ जी। हम लोग के यहाँ पे जो रियलिटी चेक होते हैं ना, हाँ। वो जोड़ियों में होते हैं, तो आपको कश्मीरा भाभी को लेके आना पड़ेगा। अरे सोनाली जी जब हैं तो कश्मीरा की क्या जरूरत। सॉरी। रियलिटी चेक आपको ना टाइम के अंदर करना है और औकात के अंदर भी करना है। अभी तूने कहाँ पे उंगली किया ना, अभी बता है। जब तेरे को औकात का पता है तो तू रहता क्यों नहीं है उसमें। ये ऐसी बातें करता है इसीलिए इसको सिक्योरिटी की जरूरत पड़ती है। अरे अंकल मैं तो बताऊं, इसका ये हाल है, रेस्टोरेंट में खाना मांगने जाता है ना, बोलता है मुझे कड़ी चावल दो, वो हथकड़ी चावल ला के देते हैं, ये हाल है इसका।